अब देखते हैं डब्बे में लगता है या नहीं लगता है। हेलो गाइस, ये एयर गन है और इसको हम टेस्ट करते हैं। ये एयर गन का छर्रा है। हमने इसको इसमें डाला और लोड करना थोड़ा सख्त है ये। ऐसे इसको लोड किया और ऐसे कि अब इसको ट्राई करते हैं। वो डब्बा लग रहा हुआ है। अब देखते हैं डब्बे में लगता है या नहीं लगता है।